बिसमीम असलकुम प्यारे दोस्तों मेंफ़े चैनल में आपको खुश आमदीद मेरा नाम मोहम्मद एहसानल सज्जाद है और आज की इस वीडियो में हम मुस्लिम उम्मा के तीसरे खलीफा राशि आश्र मुबरा में से एक दीन इस्लाम की तरफ सबकत करने वाले और सरजमीन हबशा की तरफ सबसे पहले महाजिर जाम क़ुरान ओरैन सैदना ओसमान इबन आफ़ान अमवी अलशी रजी अल्लाह तन की अजवाज और औलाद के बारे में जानेंगे यानी आपने अपनी जिंदगी के मुख्तलिफ अत में कितनी शादियाँ और निकाह किए और उनसे आपकी कितनी औलाद हुई दोस्तोंस्स्मान रजील्ला की विलादत आमुलफील के छः साल बाद और हजरत नब्बी से सैतालीस साल कबल हुई इनके वालान बिन अबाश बन उमैय से ताल्लुक रखते थे और जहूर इस्लाम से कबल ही फौत हो गए हजरत ऊस्मान रजील्ला बचपन ही से सिफात और फितरत के हामिल थे इस्लाम का जहूर हुआ तो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तन की दावत पर फ़ौर इस्लाम ले आए उस वक्त इनकी उम्र चौंतीस बरस थी रिवायात के मुताबिक इन्होंने मुख्तलफ अवात में आठ शादियाँ की जिनसे होने वाली औलाद की तादाद सोलह थी जिनमें नौ बेटे और सात बेटियाँ शामिल हैं दो सौ रिवायात के मुताबिक हजरत उस्मान रजी अल्लाह तन ने सबसे पहले मक्का में रुकैया बिनते रसूल वसल्लम से निकाह किया जिन्हें अबू लहब के बेटे उतबा ने अदावत में आकर तलाक दी थी इन्हीं के साथ आपने सबसे पहले हबशा की तरफ हिजरत की और वहां से वापसी के बाद मदीना का रुख किया फिर जब गजब बदर का मौका आया तो रुकैया रजी अल्लाह तन बीमार हो गए और नबी करीम वसल्लम हज़रत उस्मान को इन्हीं के पास रहने का हुक्म फरमा कर बदर की तरफ रवाना हो गए इसी दौरान हज़रत रुकैया का इंतकाल हो गया और हज़रत उस्मान ने इन्हें जन्नतुल बकी में दफन कर दिया इनसे आपके बेटे अब्दुल्ला पैदा हुए जो महज छः साल जिंदा रहने के बाद फोत हो गए इन्हीं के नाम पर आपकी कुनियत अबू अब्दुल्ला थी दो सौ हजरत रक़ैया की वफात के बाद सन तीन हजरी में रसूलसम ने अपनी बेटी उम कलसम रजी अल्लाह तह कोजरत स्मान के निकाह में दे दिया जिन्हें ओतयबा बिन अबी लहब ने तलाक दी थी ये आपके निकाह में तकरीबन छः साल रही और सन नौ हजरी में वफात पा गई इनसे हजरत ऊस्मान की कोई औलाद न हुई उम कल्सम की वफा के बाद स्मान रजी अल्लाह ताल ने बनु माजम कबीले की फ़ाख्ता बिनते गजवान बिन जाबर से निकाह किया जिनसे अब्दुल्ला अल असकर पैदा हुए और ये भी कम सनी में ही फौत हो गए इसी तरह उसके बाद आपने बनु गदफान कबीले की उमुल बनीन बिनते बिन हसन बिन हुजैफर से निकाह किया इनसे आपका बेटा अब्दुल मलिक बिन ओस्मान पैदा हुआ और कम सनी में ही फौत हो गया इसके अलावा आपने उम आमर बिनते जुन्दुब से निकाह किया जो कबीले दौस से ताल्लुक़ रखती थी और साहबी हजरत जुंदुब बिन आमर दोसी की साहबजादी थी इनसे आपके बेटे आमर बिन उस्मान और अबान बिन उस्मान पैदा हुए जो बहुत नामवर हुए और तवील उम्रें पाई ये दोनों मदीना के ताबीन में से थे इन में बिन ओस्मान हजरत ऊस्मान रजियाल तक रह जाने वाली औलाद में सबसे बड़े थे इसी तरह अबान बिन उस्मान मदीना के दस बड़े फकहाब में से एक थे और अमुवी खलीफा अब्दुल मलिक बिन मरवान के दौर में खासा एजाज हासिल किया और सात साल मदीना के वाली रहे और पचासी साल की तवील उम्र पाई आमर और अबान के अलावा उम आमर बिनते जुंदुब से हजरत उस्मान के बेटे खालिद और उमर जबकि एक बेटी मरियम भी पैदा हुई दोस्तों इसी तरह हजरत स्मान रजी अल्लान ने बनु मखजूम की खातून फ़ातमा बिनते वलीद से भी निकाह किया जो हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तन के चाजाद भाई वलीद बिन अब्द शम्स की बेटी थी जो ख़ुद भी सहाबी थे और जंग यमामा में शहीद हुए फातिमा से हजरत उस्मान के दो बेटे वलीद और सईद जबकि एक बेटी उम सईद पैदा हुई इनमें सईद बिन उस्मान हजरत अमीर मावी और रजी अल्लाह तन के दौर में फ़ौजी जर्नैल थे और कुछ अरसा खुरासान के वाली भी रहे इसके अलावा हजरत उस्मान ने बनु अपने शम से ताल्लुक़ रखने वाली रमला बिन ते शैबा से निकाह किया जिनके वालिद शैबा बिन रबिया गजब बदर में हजरत हमजा रजी अन के हाथों कत्ल हुए रमला से हजरत उस्मान की तीन बेटियां हुईं जिनके नाम आयशा उम अबान और उम आमर बिनते उस्मान थे इसी तरह हजरत उस्मान की एक जवजा नाइला बिनते फराफस थी जो कल्ब के मसीही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी फिर आयशा रजी अल्लाह अनहा के हाथ पर अट्ठाईस हिजरी में मुसलमान हुई। हजरत उस्मान की शहादत के वक्त यही उनके पास थी और इन्होंने ही उनके खून आलूद कपड़े हजरत माविया तआला अन के पास शाम भेजे थे इनसे हजरत उस्मान की एक बेटी मरियम बिनते उस्मान पैदा हुई बाज़ कौल के मुताबिक अम्बसा भी पैदा हुआ तो सो यह हजरत ऊस्मान रज़ी अल्लाफ अव में अजवाज की तफसील थी जिनसे निकाह करने की तरतीब बहरहाल ज़रूर इससे मुख्तलिफ हो सकती है लेकिन बक़ौल हाफिज अबन कसीर रहा के बवक्ते शहादत हजरत ऊस्मान के पास चार अजवाज यानि नायला रमला फ़ाख्ता और अमुलबन थी और एक कौल ये भी है कि बनीन को मासूरी के ज़माने में आपने तलाक दे दी थी वल्लाहु वल्लम इसके साथ ही ये वीडियो अपने अख्ताम को पहुँची अगली वीडियो तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वर्का